हाय फ्रेंड, कैसे हो? मेरे पास ये जो है GMC 2009 मॉडल का GMC है। इसमें कस्टमर का कंप्लेंट था कि गाड़ी जो है पिकअप नहीं है, बिल्कुल पिकअप नहीं था। और मैंने भी ट्रायल मारा रोड पे, तो जैसे फ्यूल पंप ख़राब होता है उसी तरह से, यानी एक्सीलेटर पूरा तो गाड़ी भागती नहीं थी, यानी पिकअप बिल्कुल नहीं था। और मैंने जो है इसको स्कैन किया, स्कैनर लगा करके, पर मुझे सुबह कोई कोड नहीं आ रहा था जिस समय मेरे पास गाड़ी आया था। अभी आप देख रहे हो, कभी भी अगर आपको जो है मतलब फ्यूल पंप का प्रेशर देखना हो तो जिसमें कंप्यूटर आते हैं, कंट्रोल आता है फ्यूल पंप का, उसमें आप चेक कर सकते हैं कंप्यूटर से ही। तो ये 2009 मॉडल इसमें है। तो यहाँ फ्यूल पंप कंट्रोल मॉडल में जा करके मैंने पहले कोड चेक किया और उसमें कोई कोड नहीं था, फ्यूल पंप के रिलेटेड कोई भी नहीं था। अगर फ्यूल पंप ख़राब होता है तो यहाँ पर फ्यूल पंप फ्लो परफॉर्मेंस का आएगा कोड, लेकिन इसमें ऐसा कोई भी नहीं था। या तो रेंज का आएगा या तो परफॉर्मेंस का आएगा, पर इसमें कोई कोड नहीं था। और मैंने लाइव डेटा जाकर चेक किया, क्योंकि लाइव डेटा चेक करना ज़रूरी है, क्योंकि इस गाड़ी में कोई कोड नहीं था, लेकिन गाड़ी का मुश्किल था। तो लाइव डेटा के से मैंने चेक किया तो इसमें लाइव डेटा में प्रेशर जो है प्रॉपर दिखा रहा है। डिजायर्ड फ्यूल प्रेशर जो है 58, और फ्यूल रेल प्रेशर सेंसर 57। एक्सीलरेट करके देखो, फिर भी जो है बराबर प्रॉपर है, बिल्कुल डाउन नहीं हो रहा है, यानी कि फ्यूल प्रेशर सही है। ये सब चेक करने, अगर कभी आपके पास गाड़ी आए तो ज़रूरी है कि इस तरह चेक कर लें। और अगर कभी कोई कोड नहीं बनता है इंजन से स्कैन करने से, तो हमें लाइव डेटा को चेक करना चाहिए इस तरह के प्रॉब्लम में। तो लाइव डेटा में एक तो मिसफायर देख लें। मिसफायर में अगर इंजन थोड़ा मिसिंग तो अब कर रहा है गाड़ी, तो मैं मिसफायर देख रहा हूँ। तो इसमें 5 नंबर का देख सकते हैं, इसमें 5 नंबर का कभी काम नहीं कर रहा है। ये मिसफायर करेंट 5 नंबर का, यहाँ 8 नंबर का, यानी ये अभी जो काम नहीं कर रहा। सुबह काम कर रहा था, मैंने जब कस्टमर गाड़ी रहा मैं देखा काम कर रहा था। और कोई कोड नहीं है, गपचप की गाड़ी मुश्किल है। और क्या चेक करना है? फ्यूल रेल प्रेशर सेंसर का चेक कर लिया, प्रेशर तो सही है। और हमें क्या चेक करना है? इसमें इसका फ्यूल ट्रिम जरूर चेक किया करें। यहाँ से हमें काफ़ी कुछ जानकारी चलता है, सिर्फ कोड के भरोसे मत रहा करें। कभी कोड नहीं आ रहा फिर भी आपको यहाँ से कुछ मिल जाएगा। तो यहाँ भी मैंने चेक किया, देखो लॉन्ग टर्म फ्यूल ट्रिम बैंक 1, लॉन्ग टर्म फ्यूल ट्रिम बैंक 2, इसमें कोई भी फ्लक्चुएशन कुछ भी नहीं हो रहा है इस तरह से। अगर कुछ पेट्रोल ज़्यादा जा रहा होता है इंजन में एयर के मुकाबले, या एयर ज़्यादा होता है पेट्रोल के मुकाबले, तो यहाँ से पता चल जाता है। जबकि मुझे यहाँ से भी कुछ मदद नहीं मिला है। 0-0 भी यहाँ पर शो कर रहा है, कोई भी यहाँ से हेल्प नहीं मुझे मिला है। और शॉर्ट टर्म में भी नहीं है, लॉन्ग टर्म में भी कुछ भी नहीं यहाँ से मिल रहा है। तो यहाँ से भी मुझे कुछ हेल्प नहीं मिला। तो फिर मुझे क्या चेक करना है? तो मुझे इंजेक्टर पे जा करके मास एयर फ्लो को भी चेक किया। तो मैंने यहाँ से जो है इसको मैट्रिक यूनिट पे करके PSI चेक, अपना ग्राम्स में चेक किया। यहाँ पर जो है अभी क्योंकि इंजन जो है मिसिंग कर रहा है, सब कर रहा है, तो यहाँ 9 ग्राम जा रहा है, जबकि इसका जो है कम से कम 5 से 6 ग्राम तक नॉर्मल है आइडल पे। अभी इंजन जो आइडल है, लेकिन इंजन जो क्लियर नहीं है, अभी मिसफायर हो रहा है। तो यहाँ रेस करने पे आप देख सकते हैं, ये जो है रीडिंग सही इसका आ रहा है रेस करने पर। आइडल पे थोड़ा ज़्यादा इसलिए क्योंकि मिसफायर कर रहा है इंजन में, इंजन थोड़ा सा RPM भी इसका हाई हुआ है, इसके लिए थोड़ा ज़्यादा दिखा रहा है। और AC भी ऑन है, AC ऑन पर 7 ग्राम के आसपास में कुछ आएगा। और अब जब गियर डालेंगे तो कम से कम 8 के आसपास में आ जाएगा। अभी मैं देखो, अब मास एयर फ्लो का 9.36 है, 35 है, 9 पॉइंट कुछ है। अभी देखो 10 हो गया, 10 के आसपास फ्लक्चुएट करेगा, ठीक है ना, 10। तो ध्यान रखें, इस तरह से मास एयर फ्लो सेंसर भी काम कर रहा है। मैप सेंसर भी देखना चाहिए, मैप सेंसर भी सही रीडिंग शो कर रहा है, यानी मुझे कहीं से हेल्प नहीं मिला। और मैंने जो है अभी एक मुश्किल जो मैं देखा हूँ, मैं वही आपको दिखाना चाहता हूँ कि कभी कभी ऐसा भी होता है, कस्टमर बिल्कुल ध्यान नहीं देते गाड़ी पे, बस गाड़ी स्टार्ट करते हैं, चल देते हैं। तो आप जो है मैं देख सकते हो, इसमें ऑयल प्रेशर इसका 1.4 पर है, जो कि कम है। हालांकि इसकी वजह से दिक्कत नहीं होता, बहुत सी गाड़ियों का 1.4 पर होता है लेकिन दिक्कत नहीं होता है। लेकिन कुछ मुश्किल मुझे नहीं मिला है। मुझे एक ऑयल प्रेशर सेंसर जो है लो दिखा रहा है, 1.4 पे दिखा रहा है, जो कि मतलब काफ़ी कम है। तो हमें इसको भी ध्यान में रखना है कि कहीं इसकी वजह से कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि मैंने जो है
आगे जा कर के चेक किया है, इसमें कम से कम 3 से 4 लीटर के आसपास ऑयल कम है। तो अब हमें जो है इस ऑयल के ऊपर काम करना है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इसमें ऑयल जो ज़्यादा कम होने की वजह से इस तरह से हो रहा है। तो अब हम नीचे जा कर के पहले ऑयल डाल करके उसके बाद आपको जो है मत शो कराते हैं। अभी गाड़ी बंद करके करीब 5 मिनट से ऊपर हो गया है। अब मैं देख सकते हो गेज निकाला हूँ इसका। अब मैं इसमें डाल करके आपको ऑयल शो कराता हूँ। इसमें ऑयल बिल्कुल नहीं है, मिनिमम भी नहीं दिखा रहा है, जबकि मिनिमम पे कम से कम तो होना ही चाहिए। ये देख सकते हैं, अगर आपको शायद दिख जाए तो इसमें बिल्कुल ऑयल जो है मिनिमम पर भी नहीं दिखा रहा है। तो अब मैं पहले इसमें ऑयल डालूंगा, इसके बाद मैं आपको जो है स्टार्ट करके दिखाता हूँ। अब मुझे पूरा डाउट है गाड़ी सही हो जाएगा, क्योंकि मुझे भी कंफर्म नहीं, क्योंकि मैंने सब कुछ चेक कर लिया इसमें। मास एयर फ्लो सेंसर, मैंने अपना मैप सेंसर, ऑक्सीजन सेंसर, फ्यूल प्रेशर यानी सब कुछ चेक कर लिया। मुझे कहीं से कोई दिक्कत नहीं दिखा है, सिर्फ ऑयल नहीं इसमें दिख रहा है। बस यही मुझे समझ में आ रहा है कि इसी की वजह से हो रहा होगा। तब मैं पहले ऑयल डालूंगा, उसके बाद मैं आपको शो कराता हूँ। अगर मुझे ऐसा लग रहा है कि उससे गाड़ी सही हो जाना चाहिए। तो मैं अभी पहले ऑयल लाया हूँ, 4 लीटर ऑयल मंगाया हूँ। इसमें ऑयल डाल के फिर मैं जो है वीडियो कंटिन्यू करता हूँ। अभी इसमें मैंने जो है 4 लीटर ऑयल डाल दिया हूँ। अब ये लेवल सही हो गया है, इंजन ऑयल का लेवल अभी सही हो गया। 4 लीटर मंगाया था, 4 लीटर में पूरा हो गया, न थोड़ा बचा है और ना ही थोड़ा कम पड़ा है। तो ये तो इंजन ऑयल का लेवल अब बराबर हो गया। अब मैं गाड़ी स्टार्ट करके देखूंगा कि क्या कंडीशन हुआ है, गाड़ी ठीक हुआ है या अभी कुछ बाकी है। क्योंकि देख सकते हो 4 लीटर ऑयल है, स्टार्टिंग में था 4 लीटर लाया था। तो अब मैं गाड़ी स्टार्ट करूंगा, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों इसमें जो है कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ऑयल का प्रेशर सेम उसी तरह से है और किसी भी तरह का बेनिफिट नहीं। और रेस करने पर भी वो जो है हाफ तक नहीं पहुंच पा रहा है। तो मतलब समझ सकते हैं कि इसका प्रॉब्लम जो है अभी भी है और मिसिंग भी अभी गाड़ी कर रहा है। तो अब हम इसका प्लग खोलेंगे, प्लग खोल कर देखेंगे कहीं ऐसा तो नहीं प्लग में अंदर ऑयल आ रहा है। दोस्तों अभी इसमें मैंने इंजन ऑयल पूरा डाल करके गाड़ी स्टार्ट किया। प्रेशर जो जिससे पहले था लो प्रेशर, उसी तरह से लो प्रेशर दिखा रहा था, उसमें कोई फ़ायदा नहीं मिला है। और गाड़ी भी उसी तरह से प्रॉब्लम कर रहा था, 8 नंबर पे 5 नंबर पे मिसिंग आ रहा था। और फाइनली मैंने जो मुश्किल मुझे मिला है, इसमें मैंने दोनों साइड का प्लग निकाले हैं। ये दोनों साइड का प्लग का कंडीशन लाइट है ना, ये प्लग का देख सकते हैं, ये प्लग पूरा जो है काला है, पूरा ऑयल है, सब प्लग के अंदर ऑयल है। ये इधर से भी 4 सिलेंडर में और उधर से भी 4 सिलेंडर में पूरा ऑयल मिला है। अभी मैं आपको ऑयल देखा, मैं पूरा स्पार्क प्लग सब खोल दिया हूँ और इंजेक्टर का वायर भी मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया 8 नंबर पे, ताकि ऐसा ना हो कि पेट्रोल आ रहा हो, इंजेक्टर खुला हो। और मैं सेल्फ मार रहा हूँ, आप देखो किस तरह से ऑयल आ रहा है। मैं पेपर लगा रहा हूँ 8 नंबर सिलेंडर के पास, स्पार्क प्लग खोला हुआ है, सोई लाइट इनसाइड से। अभी पेपर ये देखो साफ है। अभी देखो 8 नंबर साइड पे लगा रहा हूँ। आयो सोई सेल्फ, बस खलास। ये देख सकते हैं, ये पूरा ऑयल आ रहा है। अभी मैंने खाली एक बार क्रैंक किया है, एक बार में इतना ऑयल आ रहा है। अगर इसमें स्पार्क प्लग नया भी डालना हो तो कोई फ़ायदा नहीं। यानी कि इस गाड़ी को मैंने उठा कर चेक किया, कहीं से कोई लीक मुझे नहीं मिला है। और इसमें जो है मतलब जो मुश्किल मिला है, सिलेंडर पे ऑयल जो आ रहा है, इसका चेम्बर का मुश्किल इंटरनल है। तो अब एक कस्टमर से बात करेंगे, इसका इंजन निकालना पड़ेगा। तो दोस्तों वीडियो का यहीं पे एंड कर रहा हूँ, क्योंकि इसका जो सारा प्रॉब्लम था इसका चेम्बर का प्रॉब्लम है। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।